नमस्कार दोस्तों, मैं लोकेश कुमार प्रधान स्वागत करता हूं मेरा प्रधान ब्लॉग्स यूट्यूब चैनल में। और जैसे कि आज हम बड़े आमाकोनी आए हैं और ये झरना जो पीछे आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा झरना जो कि पहाड़ के ऊपर से आ रहा है और बहुत से लोग आज यहाँ पिकनिक भी आए हुए हैं। और हम लोगों ने भी सोचा कि आज जो है ये झरना को देखने के लिए आएँ। और सरिया से लगभग ये 8 से 10 किलोमीटर की दूरी के बाद हम यहाँ पहुँचे हुए हैं। तो लगभग ये 30 से 40 फीट की ऊँचाई में अभी हम लोग खड़े हैं। और यूट्यूब के माध्यम से मैं जो ब्लॉग है उसके माध्यम से आपको बताना चाहूँगा कि लोग बरमकेला सहित आसपास गांव से दूर दराज से लोग यहाँ जो देखने आते हैं इस झरने को। और काफ़ी मनोरम दृश्य और देख सकते हैं काफ़ी ऊंचाई से ये जो पानी है वो नीचे की ओर आ रहे हैं। और रोज़ाना यहाँ जो है लोग यहाँ पिकनिक के लिए आते हैं और 30 से 40 फीट की ऊँचाई को चढ़ते हुए फिर नीचे उतरते हैं। और कई लोग अभी नहाते हुए भी यहाँ आपको दिखाई देते होंगे। और काफ़ी मनोरम दृश्य है, हरा भरा पेड़ पौधा चारों तरफ से घिरा हुआ है। उस बीच में ये जो झरना है वो गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। काफ़ी मनोरम दृश्य है और इसके चारों तरफ जो है कितने पेड़ पौधे हरियर।
हमेशा नए नए जगहों को जाकर मैं अपने प्रधान ब्लॉग्स यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो है आप लोगों को नए नए जगहों को लेकर आपको उसके बारे में जानकारी देता रहूँगा। ऐसे मेरे लिए बने रहिए और मेरे यूट्यूब चैनल प्रधान ब्लॉग्स को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें।